السلام علیکم اسٹوڈنٹس، آج ہم لوگ فرسٹ ایئر کیمسٹری چیپٹر نمبر 7 کے کچھ ٹاپکس پڑھنے جا رہے ہیں. اور جو ہم ٹاپکس آج ہم پڑھیں گے وہ ہیں الیکٹروڈ پوٹینشیل، الیکٹروڈ پوٹینشیل آف زنک اور الیکٹروڈ پوٹینشیل آف کاپر. تو یہ تینوں ٹاپک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہیں، اور اس کے اندر ہم ایسے ٹاپکس بھی مزید کور کریں گے جو اکثر ڈیفینیشن کے طور پر بھی پیپر میں آتے ہیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں کلاس. سب سے پہلا ایک ڈیفینیشن آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ والیٹائل سیل کیا ہوتا ہے. والیٹائل سیل ہوتا کیا ہے؟ ہم الیکٹروڈ پوٹینشیل میں اکثر یہ ورڈ استعمال کریں گے والیٹائل سیل. تو والیٹائل سیل بیسیکلی ایک کرنٹ پروڈیوسنگ اپلائنس ہے، اور جس کے اندر دو سیلز ہوتے ہیں، ایک پازیٹیو سیل ہوگا اور ایک نیگیٹو سیل ہوگا. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک طرح سے ایک کرنٹ پروڈیوسنگ اپلائنس ہے، اور اس کے اندر دو پارٹس ہوتے ہیں اس کے، ایک اس کا پازیٹیو پارٹ ہوگا اور دوسرا اس کا نیگیٹو پارٹ ہوگا. تو اس پورے پارٹ کو ملا کر کمبائن، ایک پازیٹیو پارٹ اور ایک نیگیٹو پارٹ، ان دونوں پارٹس کو ملا کر جو ہمارے پاس ایک سیل بنتا ہے وہ والیٹائل سیل ہے. تو یہ ہمیں مزید آپ کو پکچر میں بھی کلیئر ہو جائے گا. تو سٹارٹ کرتے ہیں ہم الیکٹروڈ پوٹینشیل. سب سے پہلی بات کہ الیکٹروڈ پوٹینشیل کیا ہوتا ہے. نام سے جیسے ظاہر ہے کہ پوٹینشیل ہے یہ. تو الیکٹروڈ پوٹینشیل مطلب یہ الیکٹروڈ کا پوٹینشیل ہے. تو اصل میں یہ ہے کیا؟ یہ پوٹینشیل ڈفرینس ہے. پوٹینشیل ڈفرینس ہے کس کے درمیان؟ بٹوین میٹل اینڈ اٹس سولوشن. میٹل اور سولوشن کے درمیان جو پوٹینشیل ڈفرینس ہوگا وہ الیکٹروڈ پوٹینشیل ہوگا. اب ہم نے لاسٹ کلاس میں الیکٹرولائسس پڑھی تھی. الیکٹرولائسس میں ہم کیا ہوتا تھا کہ الیکٹرولائسس میں ہم کسی چیز کو کسی سولوشن میں ہم الیکٹریسٹی پاس کراتے تھے تو کوئی چیز بریک ڈاؤن ہوتی تھی، صحیح ہے؟ تو اب جب ہم سولوشن میں الیکٹریسٹی پاس کرا رہے ہیں تو ہمارے جو الیکٹرولائسس جو ہم کر رہے ہیں، تو الیکٹرولائسس کرتے ہوئے ہمارے پاس دو کمپوننٹس امپورٹنٹ ہوتے ہیں. ایک ہمارے پاس سولوشن جس کو ہم الیکٹرولائٹ کہتے ہیں، صحیح ہے؟ اور جیسے لیٹس سپوز یہ سولوشن ہو گیا ہمارا الیکٹرولائٹ، اور ہمارا الیکٹروڈ یعنی کہ میٹل کنڈکٹر، صحیح ہے؟ کنڈکٹیو میٹل جو کہ ایز اے کنڈکٹر کام کر رہا ہوتا ہے ہمارے پاس ہمارے سیل کے اندر. تو یہ ہمارا الیکٹروڈ ہو گیا اور یہ ہمارا جو ہے وہ سولوشن ہو گیا. تو سولوشن اور الیکٹروڈ، سولوشن اور الیکٹروڈ کے بیچ میں جو ڈفرینس ہوتا ہے ہمارے پاس، سولوشن اور الیکٹروڈ کے بیچ میں جو پوٹینشیل ڈفرینس ہوتا ہے، مطلب ایک پوٹینشیل ڈفرینس ہمارے پاس، ایک پوٹینشیل ڈفرینس اس الیکٹروڈ کا ہوگا اپنا، صحیح ہے؟ اور ایک پوٹینشیل ڈفرینس اس سولوشن کا ہوگا. تو ان دونوں کے درمیان جو پوٹینشیل ڈفرینس ڈیلٹا وی ہوتا ہے ہمارے پاس، یا آپ اس کو ڈیلٹا ای بھی کہتے ہیں، تو یہ جو پوٹینشیل ڈفرینس ہوتا ہے اس کو ہم الیکٹروڈ پوٹینشیل کہتے ہیں، سولوشن اور الیکٹروڈ کے درمیان. تو تبھی یہاں لکھا ہوا ہے کہ پوٹینشیل ڈفرینس کس کے درمیان ہے؟ یہ میٹل اور سولوشن کے درمیان ہے. سولوشن کون سا ہوگا؟ جو بھی میٹل ہم نے استعمال کریں گے الیکٹرولائسس میں، اس کا سالٹ ہم استعمال کرتے ہیں ایز اے سولوشن. تو آپ دیکھو گے کہ جب ہم زنک کا الیکٹروڈ استعمال کر رہے ہوں گے تو ہمارا جو سالٹ سولوشن ہوگا وہ ہوگا زنک سلفیٹ کا، صحیح ہے؟ تو اس کا ریسپیکٹو سولوشن ہوتا ہے، تبھی یہاں لکھا ہے سولوشن آف اٹس سالٹ، صحیح ہے؟ تو الیکٹروڈ پوٹینشیل کیا، کون سا پوٹینشیل ہوتا ہے؟ یہ پوٹینشیل ڈفرینس ہوتا ہے بٹوین میٹل اینڈ سولوشن آف اٹس سالٹ. اب الیکٹروڈ پوٹینشیل ہم معلوم کیوں کرتے ہیں؟ الیکٹروڈ پوٹینشیل اس وجہ سے معلوم کرتے ہیں تاکہ ہم پتہ لگا سکیں کہ ہمارا جو الیکٹروڈ ہے اس کے اندر کتنی ٹینڈنسی ہے الیکٹران کو لوز کرنے کی یا گین کرنے کی، الیکٹران کو لوز کرنے کی یا پھر گین کرنے کی. تو ہم اصل میں پتہ لگانا چاہتے ہیں کہ ہمارا جو الیکٹروڈ ہے اس کے اندر الیکٹران لوز کرنے یا گین کرنے کی کتنی ٹینڈنسی ہے. تو ہم الیکٹروڈ پوٹینشیل معلوم کر کے ہم کیا پتہ لگا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے الیکٹروڈ میں
इलेक्ट्रॉन गेन या लूज करने की कितनी टेंडेंसी है। अब हम मालूम कैसे करते हैं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल? इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो है कंपेयर किया जाता है किससे? हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोड से, जो एज अ रेफरेंस इलेक्ट्रोड इस्तेमाल होता है, क्योंकि हर इलेक्ट्रोड का अपना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा, तो इसलिए कोई ना कोई हमें रेफरेंस चाहिए था, तो हमने रेफरेंस किसको लिया? हाइड्रोजन के इलेक्ट्रोड को। अब इसका जो भी इलेक्ट्रोड होता है, हमने कंसिडर किया कि भाई इसका जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा वो जीरो होगा, सही है? तो हमने इसको यानी कि एज अ रेफरेंस ले लिया। तो हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रोड है वो एज अ रेफरेंस इलेक्ट्रोड इस्तेमाल हुआ। ये बनता कैसे, आप ये देख लें कि आप एक 1 मोलर का H2SO4 सॉल्यूशन लेते हैं, 1 मोलर का H2SO4 का सॉल्यूशन लेते हैं और वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है। आप इसके अंदर डिप कर देते हैं प्लेटिनियम की, प्लेटिनियम का मेटल जो कि एक वायर से कनेक्टेड होता है। अब प्लेटिनियम के मेटल के गिर्द आप एक जो है वो सिलेंडर रख देते हैं, और वो सिलेंडर क्यों रखते हैं, यानी कि प्लेटिनियम का जो मेटल है वो सिलेंडर के अंदर होता है। वो सिलेंडर के अंदर क्यों होता है? सिलेंडर नीचे से एक तरह से ओपन होता है, तो एक तरह समझ लें कि हॉलो पाइप बन गया। तो ये पाइप क्यों रखा गया? वो इस वजह से रखा गया कि आप यहाँ से हाइड्रोजन गैस को इंसर्ट कराते हो एट 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर। तो जब 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर पर हाइड्रोजन गैस को आप इंसर्ट कराते हो, तो हाइड्रोजन जो है वो प्लेटिनियम के ऊपर जाकर एडजॉर्ब हो जाती है। प्लेटिनियम की एबिलिटी है कि वो हाइड्रोजन को अपने ऊपर एडजॉर्ब कर लेता है। तो हाइड्रोजन जो है वो प्लेटिनियम के सरफेस के ऊपर, ये आपको डॉट्स बने हुए दिख रहे हैं, हाइड्रोजन के जो है वो प्लेटिनियम के सरफेस के ऊपर एडजॉर्ब हो जाती है। तो जब ये इसके ऊपर एडजॉर्ब हो गई, तो ये इलेक्ट्रोड एज अ हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड बिहेव करता है। मतलब एक तरह से समझ लें कि आपने क्या किया, इसके ऊपर हाइड्रोजन की कवरिंग चढ़ा दी, सही। तो अब ये जो इलेक्ट्रोड बन गया वो कौन सा इलेक्ट्रोड बन गया? वो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोड बन गया। इसके बाद आपको पता होना चाहिए कि जो पोटेंशियल आता है आपके पास इस प्रोसेस के थ्रू, यानी कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर होना चाहिए और सॉल्यूशन 1 मोलर होनी चाहिए, और एक तरफ जो रेफरेंस के लिए हमारा हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड होना चाहिए। तो इस तरीके से जो हमारा पोटेंशियल आता है उसको हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कहते हैं, यानी कि जो हाइड्रोजन का जो पोटेंशियल आएगा उसको हम क्या कहेंगे? स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, और इसको हम जीरो कंसीडर करते हैं। और ये जो हमने इलेक्ट्रोड बनाया है इसको हम स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड कहते हैं। और इस पर जो, और इस पूरे सॉल्यूशन पर जो पोटेंशियल आ रहा है, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जो आ रहा है इस सॉल्यूशन और इस इलेक्ट्रोड के दरमियान जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है, यानी कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ रहा है, वो क्या है हमारा? स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, और उसको हम ई के ऊपर डॉट बना देते हैं, इस तरह रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा, ई रिडक्शन जो पोटेंशियल होता है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रिडक्शन का जो होता है वो बराबर होता है नेगेटिव ऑफ द इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ ऑक्सीडेशन, सही है? ये हम बार बार इस्तेमाल करेंगे, इस वजह से आपको यहाँ बता रहे हैं। तो जो ऑक्सीडेशन में जो हमारा जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आएगा वो किसके बराबर हो जाएगा? हम उसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा क्या आ जाएगा? रिडक्शन का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। तो हमारे पास जो हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मालूम करेंगे अपने दूसरे इलेक्ट्रोड्स के विद रिस्पेक्ट टू इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, तो जो भी हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आएगा वो चाहे ऑक्सीडेशन आए चाहे रिडक्शन आए, तो अगर हमारा ऑक्सीडेशन आ रहा होगा, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन आ रहा होगा, तो हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रिडक्शन कैसे मालूम करेंगे? सिंपल, उसको हम माइनस से मल्टीप्लाई करा देंगे, सही है? तो जो भी हमारे पास इलेक्ट्रोड के ऊपर हो रहा होगा, इलेक्ट्रोड के ऊपर ऑक्सीडेशन होगी तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन आएगा, अगर इलेक्ट्रोड के ऊपर रिडक्शन हो रही होगी तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रिडक्शन आएगा। तो एक बात मैं आपको बताता चलूं कि रिडक्शन क्या होती है, एक दफ़ा रिवाइज कर लें, रिडक्शन गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन को कहते हैं। तो अगर इलेक्ट्रोड के ऊपर इलेक्ट्रॉन गेन हो रहे तो वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रिडक्शन होगा, और अगर इलेक्ट्रोड के ऊपर इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन होगा, सही। अब हम इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ जिंक मालूम करते हैं।
अब सबसे पहले आप इसकी कंस्ट्रक्शन समझ लें कि ये कंस्ट्रक्ट कैसे होता है। देखिए, कंस्ट्रक्शन करने के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन जो आपने बनाया था, जो आपने स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बनाया था हाइड्रोजन का, वो तो एज इट इज बनेगा, सही है। देख लें, आपने वही प्लेटिनियम का मेटल लिया और वायर से कनेक्ट कर दिया और आपने जो है वो उसके सराउंड उसको डाला पाइप के अंदर, तो एज अ पाइप की कवरिंग दी आपने उसके ऊपर और पाइप के अंदर आपने किसको इनलेट कराया, हाइड्रोजन गैस को। तो हाइड्रोजन गैस जब इसके अंदर आएगी तो वो प्लेटिनियम के ऊपर एडजॉर्ब हो जाएगी और पूरा ये वही हम स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बना रहे हैं अपना, ताकि हम जिंक का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मालूम कर सकें, सही है। तो पूरी कंस्ट्रक्शन इसकी वही है। अब आपने इसको कनेक्ट किया वायर से, वायर कनेक्टेड है गैल्वेनोमीटर से, सही है। और गैल्वेनोमीटर का दूसरा पोर्शन साइड जो है वो कनेक्टेड है जिंक की इलेक्ट्रोड से, जो कि जिंक का इलेक्ट्रोड डिप है हमारे पास 1 मोलर जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर। अब इन दोनों सॉल्यूशन को भी आपस में कनेक्ट करना है ताकि हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाए, सही है। तो हमने इसे कनेक्ट कैसे किया, हमने सॉल्ट ब्रिज के थ्रू कनेक्ट किया और सॉल्ट ब्रिज किससे बना होता है, पोटेशियम क्लोराइड और एगर जेली के मिक्सचर से। इसका सॉल्ट ब्रिज का पर्पज सिर्फ इतना सा है कि इसने सर्किट को हमारे कंप्लीट करना है। अगर ये कनेक्ट नहीं होता तो सर्किट कंप्लीट नहीं होता, जब सर्किट कंप्लीट नहीं होता तो इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं करते, सही है। तो इस वजह से हमने सॉल्ट ब्रिज को लगाया और सॉल्ट ब्रिज को लगाने का पर्पज ये भी था कि हमारे जो सॉल्यूशंस हैं दोनों वो आपस में भी मिक्स ना हो। तो ये हमारे पास कंस्ट्रक्शन है इस पूरे सेल की। अब सेल का ये नेगेटिव पार्ट है और ये पॉजिटिव पार्ट हो गया। अब हो क्या रहा है हमारे पास कि सबसे पहले आप ये देखें कि जिंक जो है वो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, जिंक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करके वो Zn प्लस टू में कन्वर्ट हो जाएगा, सही। जब उसने इलेक्ट्रॉन लूज किए तो आप देखें इस मेटल के ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव। क्यों? क्योंकि इस मेटल के ऊपर इलेक्ट्रॉन जमा होना शुरू हो जाएंगे, सही है। अब हमने पता है कि गैल्वेनिक सेल के अंदर जिस इलेक्ट्रोड पर नेगेटिव साइन आ जाए वो एनोड होता है, सही है। गैल्वेनिक सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइसिस में वो इलेक्ट्रोड जिस पर पॉजिटिव साइन आए वो एनोड होता है, लेकिन गैल्वेनिक सेल के अंदर उल्टा है। तो गैल्वेनिक सेल के अंदर जिसके ऊपर नेगेटिव साइन आ जाए वो एनोड हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास करंट यहां से फ्लो हो रहा है। तो अब हमारे पास इस पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्जेस आ गए। नेगेटिव चार्जेस क्यों आ गए, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो जिंक जो है इलेक्ट्रॉन जिंक इलेक्ट्रोड था, जिंक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है और Zn प्लस टू में कन्वर्ट हो रहा है। अब इलेक्ट्रॉन यहां जमा होना शुरू हो गया, जब इलेक्ट्रॉन जमा होना शुरू हो जाएंगे तो इलेक्ट्रॉन यहां से ट्रेवल करना शुरू हो जाएंगे टूवर्ड्स गैल्वेनोमीटर से होते होते किसकी तरफ, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की तरफ। अब जब ये यहां से ट्रेवल होना शुरू हो गया है तो हमारे पास गैल्वेनोमीटर पर हमारी रीडिंग आना शुरू हो गई, किसकी, पोटेंशियल डिफरेंस की। क्यों? क्योंकि एक तरफ इलेक्ट्रॉन मौजूद है और एक तरफ इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं है, या इसके रिस्पेक्ट से कम इलेक्ट्रॉन है, तो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया। पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया तो हमारे पास रीडिंग आ गई 0.76 वोल्ट। तो अब हुआ क्या, हमने कहा था कि जो भी इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा हाइड्रोजन का वो जीरो होगा, तो ये जो गैल्वेनोमीटर पर जो रीडिंग शो हो रही है वो किसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की शो होगी, फिर जिंक की। तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जिंक का क्या आ गया, 0.76 वोल्ट। अब आप ये देखें कि चूंकि इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है जिंक, इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, इसलिए क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रही है। तो इसलिए ई ऑक्सीडेशन आया, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन आया, वो क्या आया, 0.76 वोल्ट। अब देखें एनोड के ऊपर क्या रिएक्शन हो रहे होंगे हमारे पास, वो देखें। जिंक जब दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा होगा एनोड के ऊपर तो किस में कन्वर्ट हो रहा है, जिंक प्लस टू में, और ऑक्सीडेशन तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना आ रहा है, 0.76 वोल्ट। अब इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन हमारे पास आ गया
कितना आया 0.76 वोल्ट। हमें पता है कि ई ऑक्सीडेशन किसके बराबर होता है, माइनस ई रिडक्शन के, माइनस ई रिडक्शन के। तो ई रिडक्शन इज इक्वल्स टू माइनस ई ऑक्सीडेशन, ये माइनस का साइन उठ का इधर आ गया, तो ई रिडक्शन किसके बराबर हो गया, माइनस ई ऑक्सीडेशन। तो ई रिडक्शन हमारे पास कितना आ गया, माइनस 0.76 वोल्ट, सही है। तो अब हमारे पास ये हमारे पास इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ गया किसका, हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन, सॉरी ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ गया हमारे पास किसका, जिंक का ऑक्सीडेशन में, और ये इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ गया हमारे पास जिंक का रिडक्शन में। तो जब जिंक ऑक्सीडाइज होगा तो इतना इलेक्ट्रोड पोटेंशियल देगा, और जब रिड्यूस होगा तो वो इतना देगा, माइनस 0.76 वोल्ट। अब आप ये देखें कि कैथोड पर क्या रिएक्शन हो रहे होंगे, कैथोड पर क्या रिएक्शन हो रहे हैं, कैथोड में ये रिएक्शन हो रहे होंगे कि ये जो हमारे पास H2SO4 सॉल्यूशन में मौजूद है, इसके आयंस ब्रेक डाउन होंगे H पॉजिटिव में, ये आयंस जो हैं इस पर आकर, चूंकि इलेक्ट्रॉन इस तरफ ट्रैवल कर रहे हैं तो इस पर इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे, इस पर इलेक्ट्रॉन आना शुरू हो जाएंगे। तो जब इस पर इलेक्ट्रॉन आना शुरू हो जाएंगे तो ये जो पॉजिटिव आयन है, ये पॉजिटिव आयन है, ये इस पर आकर इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा, तो ये इस पर आकर इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा। अब जब ये आकर इस पर इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है तो हमारे पास क्या हो गया, ये H2H पॉजिटिव प्लस 2 इलेक्ट्रॉन गिव्स H2 गैस, तो हाइड्रोजन गैस यहाँ से लिबरेट होना शुरू हो जाएगी। अब इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल 0 वोल्ट है क्योंकि हमने इसको एज अ रेफरेंस इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये क्या बन गया हमारा, कैथोड बन गया। गैल्वेनिक सेल के हिसाब से अकॉर्डिंग कैथोड पर पॉजिटिव चार्ज आता है और एनोड पर नेगेटिव चार्ज आता है, गैल्वेनिक सेल के अकॉर्डिंग, जबकि इलेक्ट्रोलाइसिस में ये अपोजिट होता है। तो इलेक्ट्रोलाइसिस में आप कंफ्यूज मत होइएगा कि इलेक्ट्रोलाइसिस में कैथोड पर नेगेटिव चार्ज आता है और एनोड पर पॉजिटिव चार्ज आता है, लेकिन गैल्वेनिक सेल में एनोड पर नेगेटिव चार्ज आता है और कैथोड पर पॉजिटिव आता है। इसकी लॉजिक क्या है, इसके पीछे ये लॉजिक है, जब इलेक्ट्रॉन जब यहाँ एक्युमुलेट होना शुरू होते हैं तो इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और फिर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से फ्लो होना शुरू होते हैं इसकी तरफ, तो अभी भी देखें कि हमेशा इलेक्ट्रॉन इस पर ज्यादा रहेंगे, इस वजह से इस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और इस पर इसके रिस्पेक्ट से इस पर पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, सही है, क्योंकि इसके रिस्पेक्ट से इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन कम है। अब इलेक्ट्रॉन यहां से चूंकि फ्लो हो रहे हैं, जा रहे हैं, इसलिए ये एनोड है और इस पर आ रहे हैं और ये कैथोड है। तो ये थी हमारे पास इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ जिंक मालूम करने का तरीका। अब आपने इन दोनों रिएक्शंस को आपने कंबाइन किया, तो जिंक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा था, क्या बना था, Zn+2, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा था हाइड्रोजन का आयन, तो क्या बन गया था, H2 गैस, माइनस 2 इलेक्ट्रॉन, प्लस 2 इलेक्ट्रॉन से कैंसिल आउट हो गया, जो आपने इन दोनों को सम किया, तो ये आपने एज इट इज, ये आपने एज इट इज लिख लिया, ये भी आपने एज इट इज लिख लिया और ये भी आपने एज इट इज लिख लिया, तो हमारा ओवरऑल कंबाइंड रिएक्शन ये बन गया। तो ये था हमारा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ जिंक। अब इसके बाद वाला जो टॉपिक है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर, वो मैं आपको उसकी सिर्फ हिंट दूंगा और आपको अगर ये समझ में आया तो वो भी क्लियर हो जाएगा। तो जरूरी है कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ जिंक समझ में आना चाहिए। अब आप यहां आ जाएं इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर में, तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर में क्या हो रहा होगा हमारे पास, कि इसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे होंगे किसके, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड से कॉपर के इलेक्ट्रोड की तरफ। तो हो क्या रहा है हमारे पास कि इसमें क्या हो रहा होगा कि ये जो मैंने बनाया है ये स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन का पार्ट बनाया है जो हमारे पास यहां था, सही है, और ये जो बनाया है कॉपर का, ये समझ लें कि ये वाला पोर्शन था। इसमें क्या हो रहा था, क्योंकि जिंक से ट्रेवल कर रहे थे इलेक्ट्रॉन, तभी जिंक पर नेगेटिव चार्ज आ रहा था, लेकिन कॉपर वाले केस में हमारे पास इलेक्ट्रॉन कहां से फ्लो होंगे, हाइड्रोजन से, इस वजह से किस पर नेगेटिव चार्ज आएगा,
हाइड्रोजन के ऊपर, तो हाइड्रोजन क्या बन जाएगा, एनोड, और पॉजिटिव चार्ज किस पर आ गया, कॉपर के ऊपर, कॉपर के इलेक्ट्रोड पर, और कॉपर के इलेक्ट्रोड पर पॉजिटिव चार्ज आ गया तो ये क्या बन गया, कैथोड, अकॉर्डिंग टू गैल्वेनिक सेल। अब जो सोल्यूशन था इसका वही आप समझ याद रखिएगा कि इसका जो सोल्यूशन था हाइड्रोजन का वो क्या था, 1 मोलर H2SO4 एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड, और कॉपर जिस सोल्यूशन में डिप होगा वो क्या होगा, 1 मोलर कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन होगा एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसमें एनोड पर क्या हो रहा होगा, आपके पास हाइड्रोजन जो है वो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा होगा और 2H पॉजिटिव बनाएगा, और इसका ई ऑक्सीडेशन जो है वो 0 वोल्ट होता है, क्योंकि हमने इसको एज अ रेफरेंस लिया है। हमने यहां बीच में गैल्वेनोमीटर लगाया था, तो गैल्वेनोमीटर पर जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे तो एक रीडिंग आ जाएगी, वो रीडिंग किसकी होगी, वो कॉपर के इलेक्ट्रोड की होगी, सही है, क्यों, क्योंकि ऑक्सीडेशन हमने इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन को हमने जीरो कंसीडर किया एज अ रेफरेंस लिया है। तो जब इलेक्ट्रॉन यहां से फ्लो हो रहे हैं तो यहां आपके पास आ रहे हैं, और कॉपर जो Cu+2 आइंस जो इस सॉल्यूशन के अंदर थे वो कॉपर के इलेक्ट्रोड पर आकर इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे और कॉपर के आइंस बना और कॉपर मेटल बना देंगे। तो Cu+2+2 इलेक्ट्रॉन गिव्स कॉपर, और जो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल आ रहा है वो 0.34 वोल्ट आ रहा है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन गेन कर रहे हैं तो इसलिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल रिडक्शन होगा इसका, सही है। तो अगर मुझे इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन मालूम करना है तो वो सिंपल मैं माइनस कर दूंगा, माइनस का साइन लगा दूंगा इसके साथ, तो क्या बन गया, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑक्सीडेशन इसका -0.34 वोल्ट। तो अब इसका जब हम रिएक्शन कंबाइन करेंगे, तो सिंपल H2+2 इलेक्ट्रॉन गिव्स 2H पॉजिटिव, और Cu+2+2 इलेक्ट्रॉन गिव्स Cu, अब आपके पास क्या है, इलेक्ट्रॉन से इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो आपके पास ये एज इट इज आ गया, H2+Cu+2 गिव्स H2H पॉजिटिव प्लस कॉपर। तो ये हमारे पास इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर था, और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ जिंक भी हमने पढ़ा आज, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ऑफ कॉपर पढ़ा, और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल क्या होता है इसके बारे में पढ़ा, सही है। अगर किसी को कोई सवाल है तो वो कमेंट में मेंशन कर दे, ये थोड़े से मुश्किल टॉपिक थे तो इसलिए तभी इस पर टाइम ज़्यादा लगा, डिटेल में समझाया इसको, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है चैप्टर नंबर 7 के, तो